ऐसे लोग जो सोते हुए जिनको बहुत खराटे आते हैं, ऐसे लोगों के लिए है कि एक तो सोने से पहले नाक को साफ कर लिया करें, और दूसरा रात को सोने से पहले अगर मयसर हो तो जैतून का तेल नाक के नथनों में यहाँ लगा दिया करें या एक एक कतरा नाक में डाल दिया करें। अगर वो ना हो तो आम सरसों का तेल, उससे नाक के नथनों में एक एक कतरा डाल दिया करें। इंशाअल्लाह इससे आपको खराटे आना कम हो जाएंगे।